ब्रोक तेरे लिए रहेगा जो, लोग मेरे लिए रहेगा रो, प्लीज मेरे लिए मत रो, मेरे खिलाफ गान भर दो। ब्रोक तेरे लिए रहेगा जो, प्यार मेरे लिए रहेगा हो, साफ करा तेरे मन को, शांत रहो मेरे पंख को। रुकता ही टाइम पे लेकिन अबे मेरे पैसे की बारी, फ्री में ये रैप करते कैसे रहेंगे बाली। लेवल की इज्जत नहीं इंडिया में क्या सीन, बनाता है इज्जत नहीं आर्टिस्ट की रात दिन। काकी ने पकड़ा तो बोलने के आर्टिस्ट, वाइसल भोपड़ा जो गा रहे ले वापिस, फ्लैश करा दे तो तेरा वर्ली का ऑफिस। शायना सुन के बोला कैन यू प्लीज